आपने अक्सर ये नोट किया होगा कि जब बर्फ में पानी को डाला जाता है तो ये क्रैकलिंग साउंड सुनने को मिलता है। क्या आपने कभी सोचा है कि ये आवाज क्यों आती है? जब आइस में पानी को डाला जाता है तो आइस क्यूब की आउटर लेयर फौरन से वार्म हो जाती है, लेकिन इसके अंदर का टेम्परेचर कोल्ड रहता है, जिसकी वजह से एनर्जी का एक मिसमैच क्रिएट हो जाता है। आइस की आउटर लेयर एक्सपैंड होने की कोशिश करती है, लेकिन इनर लेयर अपने आप को सेम कंडीशन में रखती है, जिसकी वजह से एक टेंशन क्रिएट होती है और इस एनर्जी के मिसमैच और टेंशन की वजह से आइस फ्रैक्चर हो जाती है। और जब ऐसा एक ही टाइम पे मल्टीपल आइस क्यूब्स के साथ होता है तो हमें ये सिग्नेचर क्रैकिंग साउंड सुनने को मिलता है। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर द मोर अमेजिंग वीडियोस।